दोस्तों कैसे हैं आप सब। आप सभी को बॉम्बे टायर में स्वागत है। ये देखो आलू भरी गाड़ी है। इनकी दोनों टायरों की हालत देख के तो आप भी हैरान हो जाएंगे। ये रही देखो कैसी इनकी दुर्दशा हुई है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें। इस पैर भी जाने की बात हो रही है। पहले चालू नहीं किए थे। पूरा जनाजा बाहर निकल गई भाई। लेदी पचौनी फेफड़ा गुर्दा